किसान वीरों सत श्री अकाल। अज मैं इस वीडियो में तुहानूं दिखावांगा लुधियाना किसान मेला में पुराने ट्रैक्टर आए हुए सी, जिन्हां दे विच फोर्ड 4000 सी, फोर्ड 6600 सी ते 22 ट्रैक्टर सी। जिहड़े पुराने ट्रैक्टर सी एक किसान भरा ने अपने प्रदर्शनी लई लगाए हुए सी। उस किसान भरा दा तुहानूं नाम भी दस्सांगे, उन्हां दा पिंड भी दस्सांगे ते इन्हां ट्रैक्टरां नूं मॉडिफाई करन ते किन्ना खर्चा आया वो भी तुहानूं दिखावांगे। जिहड़े किसान भरा पहुंचे हुए सी उन्हां ने बहुत रुचि दे नाल, बहुत इंटरस्ट दे नाल इन्हां किसान भरावां दे ट्रैक्टरां दा जायजा लिया, देखिया, परखिया ते उन्हां नूं शाबाशी दित्ती कि उन्होंने पुराने ट्रैक्टरां नूं इन्ना संभाल के चंगी तरह रखा होया है। पहली बार देखिए यार जिंदगी 4000 हद हो गई यार। लो जी करो दर्शन HRP अपने हरियाणे वाले भाई आए लेके। केड़ा मॉडल है वीरे? 72 मॉडल है। ते कितना खर्चा है भाई तैयार कराने से? इतनू 4 लाख रुपया खर्चा आया। ठीक है भाई। 800 केड़ा मॉडल है? अब 4 सिलेंडर है। आप पिस्टन वाले दूर है। केड़ा मॉडल है वीरे? ਇਹਦਾ कितना खर्चा? पेंट वगैरह सब दोबारा कराता हुआ है। ओरिजिनल कलर ਇਹਦਾ लीला सी पीला ही आंदा सी। फंक्शन की भाई उस टाइम से आधा बाद चलवाए। सेल नहीं है, शौक नूं है। वेरी गुड वीरे। बाइलार्स है वीर जी, होएगा थोड़ा जा सैड। बहुत बहुत धन्यवाद भाई। और बैटरी वाला जमी पहले बार देखा सिरा काम है तो नहीं चोरी कर सकता अब अंदर कोई। बाइलार्स भाई मनु आ रहा बाइलार्स लग रहा। बाकी देख रहे भाई पूछ लिया कि भाई सैड माड़ा जा। पीछे अगले टायर ने भाई पैंदी सिरा करा रखे। अपना एरिया केड़ा वीरे? पिंड केड़ा? बरनाले कोल केड़ा वीरे? साईजड़ा। शुभ नाम वीर जी अपना? गुरप्रीत सिंह जी। आप तो ओनर हो जी? ओनर हो जी, बहुत वधिया, बधाइयां वीरे।
ਕਿਸਾਨ ਵੀਰੋ ਬਰਨਾਲੇ ਵਾਲਾ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਵੀਰ ਵਾਕਈ ਵਧਾਈ ਦਾ ਪਾਤਰ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇੰਨੀ ਸਾਂਭ ਸੰਭਾਲ ਨਾਲ ਇੰਨੇ ਸ਼ੌਂਕ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਟਰੈਕਟਰਾਂ ਨੂੰ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ। ਤੁਸੀਂ ਕਮੈਂਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੀਚੇ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਿਓ ਕਿ ਫੋਰਡ 6600 ਜਾਂ ਫੋਰਡ 4000 ਜਾਂ ਬਾਈਲਰਸ ਟਰੈਕਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਿੰਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੜਾ ਫੇਵਰਟ ਟਰੈਕਟਰ ਆ ਤੁਹਾਡਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵਧੀਆ, ਕਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਵਧੀਆ ਲੱਗਿਆ, ਕਿਹਦੀ ਲੁੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਧੀਆ ਲੱਗਦੀ ਹੈ। ਨੀਚੇ ਕਮੈਂਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸ ਕੇ ਜਾਇਓ। ਧੰਨਵਾਦ।